ओ नो ये क्या हो गया? ओ नो ये देखो कितने सारे जंगली जानवर। ओ नो ये देखो शेर, और यहाँ तो बाघ भी है। ओ नो ये देखो इसने तो बेबी का हाथ पकड़ लिया है। ओ नो यहाँ पे भी जंगली जानवर है। ओ नो ये देखो ये जंगली जानवर तो बेबी के सर पे बैठ गया है। ओ यहाँ भी जंगली जानवर आया हुआ है। हमें इनकी मदद करनी होगी, जल्दी से मेरे बेबी को बाहर निकालना होगा मिट्टी में से, इन सबको भगाना होगा। चलो चलो मदद लेकर आते हैं, चलो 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 चलो। वाह ये देखो, ओ स्पाइडरमैन चलो जल्दी से हमारी मदद करो। देखो स्पाइडरमैन के पास कितनी बड़ी गन है। चलो चलो जल्दी चलो, चलो चलो जल्दी चलो, गोली मारो यहाँ से, चलो चलो जल्दी गोली मारो। वाह ये देखो स्पाइडरमैन कैसे गोली मार रहा है। वाह ये देखो स्पाइडरमैन ने सबको मार दिया। ओ वाह ये देखो, ओ वाह स्पाइडरमैन तो इसको भी भगा दिया। चलो हटो, चलो हटो जल्दी, चलो भागो। वाह चलो स्पाइडरमैन अब तुम यहाँ बैठो। ओ नो नो, ओ नो ये क्या हो गया? स्पाइडरमैन की तो गोली ही खत्म हो गई। चलो ओ डोरेमोन, ओ खरगोश, वाह तुम्हारे पास तो कितनी बढ़िया बढ़िया गन है। क्या मैं ये बंदूक ले जाऊं? हाँ तुम इसे ले जाओ, थैंक यू। वाह चलो इसको मार के भगाते हैं। चलो चलो डिशूम या डिशूम या डिशूम या डिशूम। वाह ओ एक ये रहा या डिशूम। ओ चलो दूसरी गन लेकर आते हैं। चलो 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 चलो। वाह ये देखो अब हम इसको भगा देंगे, या डिशूम या डिशूम या डिशूम। वाह हमने इसको तो भगा दिया है, थैंक यू डोरेमोन। ओ ये देखो ये क्या है? ओ नो ये देखो ये तो डायनासोर का अंडा है, और ये देखो ये डायनासोर इसकी रक्षा कर रहे हैं। इन्हें हम कुछ नहीं कहेंगे, चलो इन्हें छोड़ देते हैं। ओ नो, ओ हमारा बेबी तो मिट्टी में धंस गया है। चलो इसकी मदद के लिए जेसीबी लेकर आते हैं। वाह ये देखो यहाँ पे कितनी बढ़िया जेसीबी है। चलो इसको लेकर चलते हैं। चलो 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 चलो। वाह चलो इसको जल्दी से मिट्टी निकालते हैं। चलो चलो चलो। वाह ये देखो ये जेसीबी कैसे मिट्टी खोद रही है। वाह बहुत ही शानदार जेसीबी है। ये देखो ये कैसे मिट्टी उठा रही है। ओह ये तो लगता है सारी मिट्टी यहाँ से फेंक देगी, हमारी बेबी को ये जल्दी बाहर निकाल देगी। ये देखो, वाह ये देखो, थैंक यू जेसीबी। चलो चलो जल्दी से, ओ भागो भागो, शेर आ रहा है, जल्दी भागो जल्दी भागो। वाह ये देखो कितना शानदार ट्रक है। चलो इसमें चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ वाह ये देखो ये कौन है? ओ ये तो गुड़िया रानी है। ओ ये देखो यहाँ पे गुड़िया रानी की टोपी पड़ी हुई है। ये लो गुड़िया रानी, ये तो तुम्हारी टोपी है। ओ वाह ये देखो ये क्या है? ये तो बहुत ही बढ़िया है, चलो इसको चला के देखते हैं। ओ वाह ये देखो ये तो बहुत ही बढ़िया है, ये कैसे चल रहा है? वाह ये तो बहुत ही सुंदर है। ओ वाह ये देखो ये क्या है? ये तो झूला है, ये तो बेबी का झूला है। चलो इसको बेबी को देते हैं। ये देखो, वाह ये तो बहुत ही शानदार है, ये कैसे चल रहा है? वाह ये तो बहुत ही बढ़िया झूला है। ओ ये झूलते हुए कहाँ जा रहा है? चलो इसको पकड़ते हैं। चलो चलो चलो। वाह ये देखो, चलो इसको यहाँ पे रखते हैं। ओ ये देखो ये क्या है? वाह ये तो बहुत ही बढ़िया बाइक है। वाह इसमें तो हमारे बेबी को सवारी कराएंगे। चलो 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 चलो। वाह चलो बेबी तुम इस पे बैठ जाओ। वाह ये देखो हमारा बेबी कैसे इस पे बैठ गया है। चलो चलो चलो। ओ वाह ये देखो बेबी कैसे बाइक चला रहा है। वाह ये देखो बेबी तो एक टायर पे बाइक चला रहा है। वाह वाह बेबी तो बहुत ही शानदार बाइक चला रहा है। चलो इसे ट्रक में रखते हैं। चलो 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 चलो। ओ ये देखो ये क्या है? ओ ये तो बेबी का खिलौना है। वाह ये देखो बेबी ये तुम्हारा खिलौना है, इसे तुम रख लो। ओ ये देखो ये क्या है? ओ ये तो डमरू है। वाह ये देखो ये तो छोटा भीम वाला डमरू है। ये लो बेबी तुम इससे भी खेल सकते हो। ओ ये देखो ये तो बंदर मामा है। बंदर मामा पहन पजामा दावत खाने आए। वाह बंदर मामा। ओ ये देखो ये तो बेबी की टोकरी है, और ये तो बेबी की बॉल है। वाह ये देखो, चलो तुम इसमें आके बैठ जाओ। चलो चलो चलो। वाह ये देखो, चलो तुम यहीं पे रहो, और बेबी को यहाँ से लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ वाह ये देखो ये क्या है? हम तो दुकान पे पहुंच गए हैं, और ये देखो ये रहा दुकानदार। वाह ये देखो इसकी शानदार दुकान है। ओ वाह ये तो चिप्स भी बेच रहा है, और ये तो कुरकुरे भी बेच रहा है। वाह ये तो बहुत सारे कुरकुरे हैं, और ये देखो यहाँ पे तो पार्ले जी का पैकेट है। ये तो छोटा वाला और बड़ा वाला पैकेट है, और ये देखो यहाँ भी कुरकुरे है। ओ वाह ये तो बहुत सारे लॉलीपॉप है, और यहाँ तो ये देखो ये क्या है? ये तो पल्स चॉकलेट है, और ये बाजा है। चलो दुकानदार से बात करते हैं। और ये देखो यहाँ पे क्या है? वाह ये तो बहुत ही छोटा ट्रैक्टर है, और देखो इसमें कितनी सारी कैंडी है। ओ दुकान वाले भाई साहब हमें ये सारा सामान खरीदना है, पर इसके लिए आपको पैसे देने होंगे। ठीक है मैं पैसे लेकर आता हूँ। श्यों ये लीजिए आपके पैसे, इसे दुकान में रख दो, थैंक यू। वाह ये देखो हमने बेबी के लिए सारा सामान खरीद लिया है। चलो इसे बेबी को देते हैं। ये देखो बेबी तुम्हारे लिए पार्ले जी लेकर आए हैं, और ये देखो तुम्हारे लिए और पार्ले जी लेकर आए हैं, और ये देखो तुम्हारे लिए ये भी लॉलीपॉप लेकर आए हैं। वाह ये तो बहुत ही बढ़िया लॉलीपॉप है। ये देखो तुम्हारे लिए कितनी सारी पल्स चॉकलेट लिए हैं। ये लो तुम पल्स चॉकलेट भी खा लो।
वाओ, अब चलो यहाँ से जल्दी से चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ ये देखो, ये क्या है? ओ यहाँ तो टिन टिन ट्रेन है। वाओ ये देखो, ये क्या है? यहाँ तो पुलिस वाली गाड़ी है। ओ ये तो उड़ने वाला तोता है। और ये देखो, ये तो तोप वाली गाड़ी है। ओ ये तो डोरेमोन की लाल वाली गाड़ी है। ओ ये देखो, यहाँ तो डोरेमोन भी है और इसके पास कितने सारे फूल हैं। डोरेमोन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वाह ये देखो, डोरेमोन को हाथ किसी ने बांध दिया है। ओ वाह ये देखो, डोरेमोन कितना खुश हो गया और ये तो खुशी से बाजा बजा रहा है। वाह ये तो डांस भी कर रहा है। थैंक यू डोरेमोन डांस दिखाने के लिए। अब चलो तुम हमारे साथ मेले में घूमने चलो। चलो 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 चलो। वाह ये देखो, डोरेमोन को ट्रक में रख लिया है। अब लेके चलते हैं। चलो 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 चलो। ओ ये देखो, ये क्या हो गया? ओ नो, ये देखो, ये तो गाय है और ये देखो, गाय को दो शेरों ने घेर लिया है। ओ नो, ये शेर तो इसको खाने वाले हैं। चलो गाय की मदद करते हैं। ओ ये देखो, ये तो स्कूटर वाला बेबी है। चलो तुम जाके इन दोनों को भगा दो। चलो चलो। वाह ये देखो, इन्होंने दोनों को भगा दिया है। और गाय तुम भाग जाओ यहाँ से, जल्दी भागो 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 भागो। वाह ये देखो, गाय कैसे भाग गई। चलो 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 चलो। ओ ये देखो, ये क्या है? ओ नो, ये तो बड़ी वाली थार है। इसने तो छोटी वाली गाड़ी को उलट दिया है। ओ नो, चलो इसको पीछे करो पीछे करो पीछे करो। ओ वाह ये देखो, ये तो आईपीएल वाली गाड़ी है। चलो इसकी मदद करो तुम थार, तुम इसको हॉस्पिटल लेके जाओ। चलो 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 चलो। ओ नो, यहाँ भी एक्सीडेंट हुआ पड़ा है। ओ नो, ये तुमने क्या कर दिया गाड़ी? चलो तुम पीछे चलो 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 चलो। ओ नो, इसका तो टायर ही टूट गया है। ओ नो, अभी तुम्हें इसकी मदद करनी होगी। चलो तुम इसको लेके जाओ। चलो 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 चलो। ओ नो, यहाँ भी एक्सीडेंट हुआ पड़ा है। ओ नो, ये देखो, ये क्या हुआ है? ओ नो, इस गाड़ी ने इसको उलट दिया है। चलो पीछे चलो पीछे चलो। चलो इसको सीधा करते हैं। अब तुम इसकी मदद करो, तुम इसको हॉस्पिटल लेके जाओ। चलो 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 चलो। ओ वाह ये देखो, ये क्या है? ये तो ट्रेन है। वाह ये तो बहुत ही बढ़िया ट्रेन है और ये तो स्टेशन पे खड़ी हुई है। और ये देखो, यहाँ पे तो बुलेट ट्रेन भी है। वाह, यहाँ तो लाइट भी लगी हुई है, कितने सारे पेड़ लगे हुए हैं। ओ ये देखो, ये क्या है? ये तो थॉमस ट्रेन है। वाह, इसकी तो आंखें भी हैं और इसमें बंदर मामा और क्रोकोडाइल बैठा हुआ है और पांडा भी है। चलो तुम यहाँ से जाओ। चलो भागो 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 भागो। चलो इस ट्रेन को चालू करते हैं। वाह ये देखो, ये ट्रेन कितना बढ़िया से चल रही है। लगता है इस ट्रेन में बहुत सारे लोग बैठे हैं और ये कितने अच्छे से चल रही है। वाह ये तो सीटी भी बजा रही है। वाह ये देखो, ओ नो, ये देखो, जंगली जानवर ने हमारी ट्रेन को रोक दिया है। ओ नो, ये देखो, ट्रेन तो रुक गई है। चलो हटो यहाँ से, चलो भागो। ओ नो, इस जंगली जानवर ने हमारी ट्रेन को खा लिया है। चलो भागो यहाँ से। वाह, हमने दोनों को भगा दिया है। अब देखो ट्रेन कितना तेज चल रही है, बहुत बढ़िया। चलो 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 चलो। ओ नो, ये क्या हो गया? ओ नो, कबूतर। ओ नो, हमारा कबूतर तो जाल में फंस गया है। ओ नो, ये तो निकल नहीं पा रहा है, इसकी मदद करनी होगी। चलो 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 चलो। थैंक यू। ओ देखो, ये हमको थैंक यू बोल रहा है और भाग रहा है। ये तो कितना खुश हो गया, ये हमको थैंक यू बोल रहा है। वाह, अब इसको अपने उड़ के घर पे जाना पड़ेगा। जाओ तुम उड़ के अपने घर पे चले जाओ। चलो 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 चलो। ओ वाह ये देखो, ये क्या है? ये तो बहुत ही शानदार जेसीबी है और ये देखो, यहाँ तो बड़ी वाली जेसीबी भी है। ओ नो, ये क्या कर रहे हैं? ओ ये तो इस ट्रक में मिट्टी लोड कर रहे हैं। वाह, चलो इनकी मदद करते हैं। चलो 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 चलो, जल्दी से मिट्टी लोड करते हैं। चलो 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 चलो। वाह ये देखो, इस जेसीबी ने कितनी सारी मिट्टी उठाई है और ये देखो, ट्रक तो पूरा भर गया है। ओ नो, ये क्या हो गया? ओ नो, हमारा ट्रक तो पलट गया। ओ नो।